अस्सलाम वालेकुम गाइस ये 2018 की GLI ऑटोमेटिक है। सेकंड ओनर गाड़ी है और साइड्स में इसके 3 पीस एक साइड के, 2 पीस एक साइड के टचअप है। बाकी गाड़ी ओवरऑल ओरिजिनल कंडीशन है। सेकंड ओनर गाड़ी है, कंपनी मेंटेन है। एल्टिस के रिम डले हुए हैं इसके अंदर और ओवरऑल गाड़ी कैशलेस कंडीशन में है। इंजन रूम आपके सामने है, बिल्कुल डोरियाँ वोरियाँ सील इसकी पूरी ओके कंडीशन में है। इंजन रूम नया पड़ा हुआ है, बिल्कुल साफ़ सुथरा है। इंटीरियर आप देख सकते हैं, इसका इंटीरियर बिल्कुल स्क्रैचलेस कंडीशन में है और इंटीरियर बिल्कुल साफ़ सुथरा कंडीशन है, ब्रांड न्यू कंडीशन है। बाकी विज़िट करने के लिए हमारा शोरूम है ऑटोस कैंपस, नॉर्थ नाज़ाबाद शादमान टाउन में, आप विज़िट कर सकते हैं।